أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أسجد لمن خلقت طينا قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكنه ذريته إلا قليلا قال فاذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وأعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاهم إلى البحر عرفتم وكان الإنسان كفورا أفأمنتم أن يقصف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاسبا ثم لا تجد لكم وكيلا أم أمنتم أن يعيدكم في تارة أخرى فيرسل عليكم قاصفا من الريح فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجد لكم علينا به تبيعا. صدق الله العظيم. اور جو ہم نے فرشتوں سے حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو سب سجدے میں گر گئے لیکن ابلیس نے نہیں کیا. بولا کیا میں اس کو سجدہ کروں جس کو تو نے مٹی سے بنایا؟ کہنے لگا بھلا دیکھ تو اس شخص جس کو تو نے مجھ سے بڑھا دیا ہے, اگر تو مجھ کو ڈھیل دے گا قیامت تک تو میں اس کی ساری اولاد کو جو ہے تباہ برباد کر کے رکھوں گا, صرف تھوڑے لوگ بچ جائیں گے اس کے اندر سے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا جا تیرے ساتھ جو بھی ان میں سے ہوگا ان سب کو پوری پوری سزا جہنم میں دوں گا. تیرے ساتھ جو تیری بات کو سن کر چلیں گے, تیرے اشاروں پر چلیں گے, ان کی پوری جزا جو ہے, جزا کا لفظ ہے لیکن اصل میں اس کا ترجمہ سزا ہے, ان کی سزا ایسی ہوگی. جس کو چاہتا ہے اس کو تو بھگا لے اپنی آواز سے اور اپنے سوار اور پیادے لے کر ان کے پاس آ جا, ان کو شریک کر مالوں میں اولاد میں اور ان کو وعدے کر. اور شیطان جو بھی وعدے کرتا ہے سب جھوٹے وعدے ہوتے ہیں, جھوٹے کے وعدے ہوتے ہیں, سوائے جو میرے بندے ہیں ان پر تیرا کوئی زور نہیں چلے گا اور تیرا رب کافی ہے ان کے کام بنانے کے لیے. تو ابھی سمجھ میں چل رہا تھا تو شیطان کا سب سے بڑا ہربت ہے صرف کرا کر بس اس کا ختم ہو چاونت کرو تک بن جائے. ہمارے مسلمان بھائی کس طرح سیری میں پھنسے ہوئے دیکھیں, جو ہمارا بنیادی کلمہ ہے کہ لا الہ الا اللہ پہلے نفی ہے, تمام شریکوں کی نفی کے بعد ہی چل اللہ صرف کرا چھوڑا ہے بس جنہیں اڑا ہے سب پیرا کر دیں گے. میں پتھر کو پکڑ لیا ہے ڈنڈا ہے کیا انداز سے چل رکھا. تو وہ اللہ تعالیٰ وہی یاد دلا رہے ہیں پر کہ جب ہم نے فرشتوں کو حکم دیا کہ تمہارا مقام کیا ہے, فرشتوں سے بڑا ہوا ہے, وقت یاد کرنے کے قابل ہے. جبکہ ہم نے فرشتوں سے حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو تو ان سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہیں کیا. اب سجدہ سوائے اللہ کسی کو نہیں ہونا چاہیے, لیکن اللہ کیوں سجدہ ہوا اس لیے کوئی سوال نہیں آ سکتا. اس سے اللہ آدم علیہ سجدہ کرے ہمیں ان کو سجدہ کرتے ہیں خبروں کو سننا کرو کر نکو بولنا اور کیا سننا تمہیں صاف نکر بولے اور کیا لگے. تو سجدہ سوائے خدا کی کسی کو نہیں, چاہے تازی میں سجدہ ہو چاہے عبادت پر سجدہ. عبادت پر سجدہ کسی کے لیے جو کرے گا تو کافر ہو جائے گا, تازی میں سجدہ کرے گا تو جو ہے مشرک ہو جائے گا, سمجھے آپ. مگر ابلیس سے نہیں کیا اور کہا کہ میں اس کو سجدہ کروں جس کو مٹی سے بنایا. تو اللہ نے نکل جائیں سے, تو یہ واقعہ سات مقامات پر آیا. آدم علیہ السلام کی پیدائش, اس کو حکم دینا سجدہ کرنا اور ابلیس نہیں کیا,
तो अल्लाह ताला तो जगह जगह 125 मरतबा शैतान का जिक्र है, 125 मरतबा कुरान में मतलब शैतान है या इबलीस है। तो ये जो है अल्लाह ताला जो है एक सूरत ही सूरह जिन के नाम से, देखो तुम्हारा दुश्मन है तो अल्लाह ताला बोले तुम उसको फत्तखिज़ू अदुआ, तुम भी दुश्मन बना लो उसको, बना लोगे उसको। सिर्फ समझने की बात नहीं, पर मैं अल्लाह ताला दुश्मन समझो कर नहीं, फत्तखिज़ू तुम उसको दुश्मन बना लो। इन्हें शैतान लोग मदून, शैतान तुम्हारा दुश्मन है, फत्तखिज़ू अदुआ तुम उसको दुश्मन बना लो। दुश्मन खिलाफ करता है आदमी, जो भी करना है नहीं, दुश्मन को तकलीफ पहुँचाने को करता कुछ, लेकिन ध्यान है उन्हें क्या बोले। तो किस तरह इब्लीस जो है इंसानों को बहकाता रहता है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे उलमा ने बहुत किताबें लिखी, किताब है जलालुद्दीन सुयूती की तारीख जिन, उसके आदमी आदम अलैहिस्सलाम से पहले थे लोग हैं ना, तब कैसे क्या क्या चालान चले, क्या करते हैं उनको अल्लाह ने पैदा किया है, उनको कितने इंसान इख्तियार दे, उनके लिए इख्तियार है ना। जैसा इंसान इख्तियार देने के बाद कुछ लोग ईमान ला रहे हैं, कुछ वो कर रहे हैं, वैसे उनको भी इख्तियार। तो उसके बाद फिर आदम अलैहिस्सलाम की पैदाइश भी इन्हें देख रहा था कि जो है मजे खलीफा बनेंगे, अगर वो खिलाफत का ख्याल पकाते रहे तो खलीफा बनाने वाला हूँ बोले तो मजे बनेंगे, बाकी बात में लगे। चारों सारे आसमानों के अंदर एक चार उंगल जिन का सजदा नहीं किया था इन्हें, इल्म में बढ़ गया। इल्म में बढ़ने से कुछ नहीं होता मालूम है, इबादत में बढ़ने से कुछ नहीं होता। आलिम था, आबिद था, लेकिन अल्लाह का आशिक नहीं था वो शैतान। अल्लाह की उनको नाफरमानी कर दिया, बस आर्ग्यूमेंट शुरू कर दिया बस, लेकिन अल्लाह से तू उसे ऐसे बना रहे, तू कौन पूछने वाला, मैं किसी से बना सकूँ उससे, मुझे आग से बनाया, आग अफजल है, कौन सा अफजल है, कौन सा हमें अफजल, किसी अफजल देते हैं अफजल लेते, तू क्या बोलने वाला। तो ये अल्लाह के हुक्म के जो है आर्ग्यूमेंट करना है शैतानी फितरत है। किसी भी हुक्म के बारे में कोई आदमी लिखा कि क्या हिकमत होंगी उसकी, क्या मसलियत होंगी, तो इमाम रब्बा ने लिखा है कि इसका उसको जो है रसूल सल पर ईमान नहीं है। अहकाम की मसलतें और हिकमतें जो लोग तलाश करते रहते हैं, अरे अल्लाह बोले बस हो गया, अब डॉक्टर बोले खाओ को थोड़ा नहीं, वो कैसा होता था, वो कैसा काम करता जी, पूरा बोलना तुम ना, उसका एक्शन रिएक्शन उसका बड़ा अंदर बहुत बड़ा निज़ाम है, देखे नहीं ये दवा जाएगी किस तरह, इंजेक्शन से दो पेट से खा ले वो गोली, उसके अंदर जो है वो इंग्रेडिएंट है, वो जाके वहाँ करता है, वहाँ से वो जरासीम मारता है, वो ग्राम पॉजिटिव है, ग्राम नेगेटिव है, वो है दुनिया सब, ये सब बोलना डॉक्टर ये खा लेना। अब इतना समझने के बाद बहुत बड़ी अकल की जरूरत है नहीं वैसे, पूरा दिल समझना भी अरे की बस की बात नहीं है। तो जो लोग अहकाम की हिकमत से समझना चाहते हैं इनको समझ लो कि इनको ईमान नहीं, ईमान सकाली लोग, इसलिए शैतान ऐसा किया। तो आर्ग्यूमेंट अल्लाह से करने लगा, फिर उसके बाद कहा अच्छा आ रहे तक देख, अच्छा देख भला देख, जिसको तूने मुझे मुझ पर फजीलत दी है, इस शख्स को आपने मुझ पर फजीलत दी है, इस पर उसको सारा हुक्म दिया है, तो मैं इसकी फजीलत क्या है, इसकी वजह से मैं मर्दूद हूँ, अगर आप मुझे क़यामत तक मोहलत देंगे तो मैं सब लोगों को जो है क्या करूँगा, गुमराह करके छोड़ूंगा। तो लफ्ज अहतनिकन, अहतनिकन कहते हैं कि किसी गर्दन पड़ को लिख जाना होता, तहनीक कहते हैं तहनीक बच्चे को अलग की लगाना, तो एक गर्दन पकड़ना उससे, इतना कर गर्दन पड़ो ले आपसे बर्बाद करता ना, टिड्डियाँ को जो खेत साफ कर देते हैं ना, सब सफा सफा चट करते ना, क्या भी नहीं थी खेत में तुम्हारे सब जग देख कर सफा चट। तो इस तरह चैलेंज करके निकलाओ अल्लाह ताला के पास, इसकी सारी औलाद को अपने काबू में कर लूँगा, काबू में कर लूँगा, इन्हें गुमराह कर दूँगा, हाँ जा जो करना कर जा, जो तेरे साथ हो लेगा तो सब किस्सा जहन्नम है, पूरी तरह हम देंगे उनको। तेरा जिस पर काबू चले अपनी चीखों पुकार से, चीख पाते हैं जाने म्यूजिक गाने, देखो कितना कैसा अच्छा हथियार है लोगों का, उसका जो है क्या है आवाज़, शैतान की आवाज़ क्या है, म्यूजिक और गाने लोग जो है आर्ट के नाम चल रहा हो, अच्छा नाम देने का बस। अपनी चीखों पुकार से, अपने बसपसों से इनका इनको जो है उखाड़ दे, इन पर अपने सवार और पैदे लेकर आ, इनके माल औलाद में जो है तू शरीक बना लोगों से, इनसे झूठे वायदे कर, कयामत में गुनाह पर
कि अल्लाह ताला कुछ पूछता नहीं कि आने वाला सब माफ़ करता है इसको, अरे मुसलमानों से अल्लाह माफ़ करता है, ये देखो जो चाहे करे माफ़ कैसे होता बोलो। ये सब बातें शैतान को बतपुर जजर तनबी है, अल्लाह ताला ऐसा करोगर बोल रहा ना जी उसे, वैसा करोगर नहीं बोल रहा है बल्कि उसको जजर तनबीह तो करता है। यार क्या करता कर जा बेटे को बोलता है, यूँ करता कहते करते हूँ कर जा बोलते ना, ये अंदाज है। हाँ अल्लाह करो क्या जी उसे, कभी उल्टा मतलब सुन लो अल्लाह बिला नहीं उसे यूँ करो करो, अल्लाह ताला जो जजर तनबीह के तौर पर करें। शैतान इन लोगों से बिल्कुल झूठे वायदे करता है, ये भी बतौर जुमले मोहतराजा था। फिर शैतान खिताब है, मेरे जो बंदे हैं मेरे ख़ास बंदे हैं उन पर तेरा काबू नहीं चलेगा, क्योंकि इन सब का रब तो उनका कारसाज़ तो अल्लाह ताला है। तहनी का इतना के माने किसी को फना कर देना, पूरी तरह काबू पड़ के उनको फना कर देना, बस तफजीज के माने उनको बहका कर एक जगह से दूसरी कता कर देना। सौत बमाने आवाज़ के, शैतान की आवाज़ क्या है, इब्ने अब्बास फरमाते हैं शैतान की आवाज़ गाने और मजामीर म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स मजामीर के माने लहू लहब की आवाज़ है शैतान की आवाज़, जिससे वो लोगों को हक से दूर हटाता है। इससे मालूम है कि मजामीर म्यूजिक गाना बना हराम है। तो हजरत नाफे अब्दुल्ला बिन उमर के जो है गुलाम हैं, तो जा रहे थे साहबा घर की बांसुरी की, तो अब्दुल्ला बिन उमर ने कान में उंगलियाँ रखी, रखने के रास्ते पूछते रहे आवाज़ है क्या, आवाज़ बंद बंद निकाले, तो बोले ऐसा क्यों करा मैं मालूम, मैं भी अल्लाह से जा रहा था, अल्लाह के रसूल ऐसा किए थे कर मैं वैसा कर रहा हूँ। फिर देखा कि अल्लाह के रसूल ने इस तरह किया था, सुनना भी गवारा नहीं किया उन्होंने, मुझे क्या असर होता है, मैं बड़ा होगा समझ लो मैं तो अल्लाह का नहीं, मुझे क्या उनको होता भी नहीं था समझे आप, लेकिन इतनी एहतियात कि जो आम आवाज़ भी ना पूछे गाना। तो अब तो हमारे लोगों का वो ये बना है, हमारे भी कई लोग हैं जो बड़ा मजा मुसलमानों जैसे नाम रखने वाले लोग जो है बड़े बड़े माहिरीन हैं उसके अंदर, इतना बिस्मिल्लाह खान अगला था और फिर कौन थी कोई ने बेगम उन्हें बेगम वो अख्तरी बेगम क्या क्या सीखे गाने बजाने वाले। इस चीज़ को अल्लाह ने मुझे रहमतुल्लाह ने बना भेजा है, बस अल्लाह रहमतुल्लाह वजल आलमीन, अल्लाह ने मुझे रहमतुल्लाह ने बना भेजा है और हिदायत सारे जवान के बना भेजा है, मुझे अमर नहीं रबी कि महकिल माजिफ और मजामिर, इस बात की कि कुछ मुँह से बजाने के हैं कुछ हाथ से बजाने के, मजामिर मुँह से बजाने के माजिफ हाथ से बजाने के, इन सब को जो फना कर दूँ। नबी को नबी ने जिस जो आलात को फना कर लिए थे हम वो बड़ा ही कैसा बोल रहे, ये वो आर्ट है, आर्ट आर्ट बोल के बुराई चल सकती तो कितनी बुराई फैलते हैं देखो, तो अब बोलेंगे तुम्हारे वो इन्हों सुनते जी सूफियाँ क्या लगे थे कंडीशन मालूम है, जूते कराम ने जो समा सुनने के लगा तो पहले सबसे पहली चीज़ सुनने वाला कैसा हो पूरे शरीर का पाबंद हो, अशार पढ़ने वाला उन्हें भी शरीर का पाबंद हो, फासिक ना हो कौन से भी गुनाह करने वाला हो, ये देखो नहीं उन्हें सुनने वाला ना है ना वही गाने वाला दोनों बयान करने पढ़ने वाला अशार कोई मजामिर ना हो, रहमतुल्लाह के मकसद आते हैं। और फिर मजमून कैसा हो, कोई फर्श मजमून ना हो और मजलिस में कोई भी फासिक ना हो, उन्होंने से कितने रहे मजलिस में कोई फासिक आदमी ना हो, सब मुत्तकी परहेजगार गाने पढ़ने वाला भी मुत्तकी परहेजगार कोई मजामिर ना हो, ये कंडीशन है सर तुम सुनते थे अच्छे अशार सुनने से, जैसे कुरान सुनने से होता है तो अच्छे अशार सुनने से जो है अच्छे जज्बात पैदा होते हैं, तो इसलिए जो है वो उसको मशगला ना बनाए, वो भी मशगला बनाना ही इतफाक से कभी कोई सुन लिया क्या उसको, तो रोज जो है लोग वो समझिए रोज सुनते हैं रोज करते बढ़ते एक कुनिया है फॉरन का आएगा लेकर आए मैं समा को तो क्या इंग्लिश है समा को तो इसका मतलब ऐसा है वो लोग ऐसे अब जो चीज़ हदूद में है वो चीज़ कुछ जायज है, अल्लाह के रसूल भी अचार सुनते थे बल्कि साहबी को बटाते थे, जो साहबी शायर थे ना अल्लाह के रसूल तुम जो है जवाब दो उनका, जिब्रील अलैहिस्सलाम तुम्हारी मदद करेंगे तुम्हारे दिल में अच्छा डालेंगे, तो वो जो है उनका जवाब देते काफिरों का। तो एक बार चल रहे थे आप कोई अशार सुना रहा था, अच्छा सुनाओ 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 सुनते रहे अल्लाह के रसूल, तो कोई बहुत पुराना शायर है अरे ये तो इस्लाम करीब पहुँच गया ना, अल्लाह को लेकिन माँ खल्लाबाद दिला अरे सारी चीज़ें अल्लाह के फना होने वाले उसके चेहरे हो, कहाँ इस्लाम के करीब पहुँच गया ना, एक
तो अच्छा अशआर सुनना हुदूद के अंदर, पढ़ने वाला सुनने वाले सब कैसे हों उसके अंदर तो जवाब है, लेकिन उसको मजगल आना बनाएगा रोज करते बैठे कैसा हो। अब रात में सफ़र कर रहे होटों पर क्या करेंगे, थोड़ा अशआर हो रहा सुबह वक्त उम्र जिला तना अशआर चल रही थी, बंद करो सुबह वक्त निकल बंद करो सब क्या लगा चाहिए घुटी में पड़ी थी ना। तो बार इबलीस ने आदम अलैहिस्सलाम करने के दो बातें थी, अव्वल ये कि आदम अलैहिस्सलाम मिट्टी से पैदा किए और मैं आग की मखलूक हूँ, तो ये अल्लाह के हुक्म के बारे में से मुतालिक था। अल्लाह जल्ला से मामूर को तलब करने का क्या होता है, हिकमत तलब करने का क्या होता है, बोलो इसकी हिकमत क्या है, उसके लिए क्या करना होता। दूसरी बात, अगर ताकत ज़िंदगी मिली तो मेरी दरख्वास्त कबूल कर ली तो मैं इसको बहका के रहूँगा, चैलेंज क्या है तो अल्लाह ताला इसको की चैलेंज को अच्छा तो कर जा, उसको इजाज़त दी गई तो इजाज़त इसलिए दी कि इंसान पर पूरी तरह काबिज करता है वैसा नहीं, बस बहकाता है बस उसे पैदा करता है। शैतान जो है ज़बरदस्ती कराता नहीं, ये देखो क्या सब शैतान ऐसा रहता है क्या करेंगे भाई, शैतान पर काबू तो इंसान का ऐसा नहीं है कि वो ज़बरदस्ती करे किसी को, दिल में वसीले पैदा करता है, बुराई को अच्छा बना के दिखाता है। तो जो किताब है कल्बी से इबलीस, कल्बी इसके माने लिबास बना कौन नहीं इबलीस, क्या बुराई को अच्छा लिबास बना है। अब देखो गाने बजाने क्या हो, आर्ट एंड म्यूजिक आर्ट है जो अच्छे लफ्ज में आया नहीं, डांस वे सब चीज़ों में जो सारी बुराई को अच्छा बना के दिखाता। तो इसलिए हमारे जो किताब लिखे हैं जल्दी रहमतुल्लाह ने किस तरह बुराइयों को अच्छा बना के दिखाता, तो अल्लाह ने अपनी किताब के अंदर भी सारी इतलात बयान की। और किताब है अल्लामा सुयूती की तारीख जिन व शयातीन, वहाँ भी सब तफसीलात हैं, शैतान की कारस्तानी क्या हैं, क्या करता है, कैसा गुमराह करता है, इनको कैसा गुमराह करना है, इनको हर एक को अलग अलग तुम ना करे तो यहाँ इस्तेमाल नहीं करता, हाँ ये लाइन में नहीं, ये लाइन में से गुमराह करना है, इन ये लाइन में से गुमराह करने का। तो वो जो है अल्लाह के पास चैलेंज करके निकला है, तो जो अल्लाह से पना पकड़ने वाला है तो कहीं जोर नहीं चलता है, ऐसा मजबूर होंगे जो मजबूर होने के बाद बस बहकाने का वसीले डालेंगे टच, मैं क्या करें और उन्होंने उनको ज़बरदस्ती नहीं किया करता, कल बोलता हूँ इल्ला मन दो तो उनको बुलाया वो आ गए इतने आ गए मैं क्या करूँ। तो बाद लोग समझे हुए शैतान इतना है, शैतान कुछ भी नहीं कर सकता, वसवसा पैदा करता दिल में डालता, और जो ही आदमी अल्लाह की पनाह पकड़ता है तो उसका कोई जोर नहीं चलेगा, शैतान की गरज़ें भूत है। जो आदमी अल्लाह की तो अल्लाह की पनाह पकड़ना एक है तो दिल से अल्लाह की रुजू करना है, तो किधर अल्लाह की हिदायत रुजू करना, अल्लाह की हिदायत जो है कुरान और सुन्नत, किधर जो आदमी रुजू करेगा उसे भाग देगा, उसे ये नहीं भी नहीं चलता मेरा, तो इसलिए क्या फरमाया फ़कीर वाहिद अशद अल्फ आबिद, एक फ़कीर दीन की समझ रखने वाला, समझ कब आती बोलो बेटी बेटी समझ आती है, दीन की अल्लाह की किताब अल्लाह के रसूल की सुन्नत कुछ जानने वाला तो कहीं समझ आएंगे, क्योंकि पढ़ना काफ़ी नहीं है, लफ्ज़ क्या है आलिम कर नहीं है, लफ्ज़ उलमा का लफ्ज़ भी है आलिम का लफ्ज़ भी है लेकिन यह फ़कीर का लफ्ज़ ल फ़कीह वाहिद अशद अलशैतान मिन अल्फ आबिद, एक फ़कीर शैतान पर हज़ार आबिदों के मुकाबले में भारी होता है। तो इबादत कर रहा है तो क्या मालूम है शैतान की दौड़ के, जिन्हें दीन की समझ रखने वाले कुछ मालूम होने वाले, दीन की समझ का जरिया क्या है ये, दीन की समझ नहीं सुने भाग जाता हूँ, याद रखो शैतान के दौड़ में वो लोग आ जाते हैं उससे अच्छा बहरा ना उन्हें, हमें क्या बुरा करें जी क्या तुम्हें इशारे साफ करेंगे ना, हम सब सब इशारे साफ इसमें क्या लगा लगे बैठेंगे इशारे साफ सब इशारे साफ करना बुजुर्गों को करना पड़ता है, तुम्हें क्या है हमें क्या करना, सब तमाम बुराइयों को बिदतों को अच्छा रूप दिया। इसलिए अल्लाह को क्या बोले कि जो है जब उम्मत के अंदर इख्तलाफ होगा तो क्या क्राइटेरिया क्या है, माँ आना अलह वसा भी मैं जो क्यों मेरे साहबा कह रहे हैं वो सच मत के जब इख्तलाफ होगा तो क्या करना कुछ गिरफ्तार करना, उनके पास दलील नहीं उनके पास दलील नहीं दलील रख ले बैठो तुम्हें तुम्हारे दलील शैतान की दलील आई वो दलील कौन प्रोवाइड किया है शैतान प्रोवाइड किया है मालूम है नहीं, क्या करना भाई सही रास्ता क्या होगा, माँ आना अलह वसा भी जो मैं और मेरे साहबा करेंगे सच करेगा करे कि नहीं करेगी कौन नहीं मरे वहाँ सर सर जरूरत नहीं है उनको अल्लाह के रसूल के जिन्हें चले गए तो उर्स करना जरूरत नहीं पड़ी, कैसा उर्स करते थे कैसे सजल करते थे क्या है हाँ जरा ये इसलिए अल्लाह भी बोल कर दी क्या हमारा सही रास्ता क्या है बकरी पैदा के रास्ते
अल्लाह ताला हम कुरान पढ़ने और अमल करने की तौफीक अता फरमा। السلام على رسول الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله